हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज नया साल है और आज मैं आया हूँ एम्बियंस मॉल, जो गुड़गांव का सबसे फेमस मॉल है और बहुत अच्छा मॉल है। तो चलो चलते हैं। दोस्तों ये रहा एम्बियंस मॉल। सामने से कुछ ऐसा दिखाई देता है और ये दिल्ली NCR और गुड़गांव का सबसे बड़ा मॉल है। इसकी लोकेशन रहेगी NH8 एम्बियंस आइलैंड DLF फेज 3 सेक्टर 24 गुड़गांव। तो गेट नंबर 1 से एंट्री करके मैं ग्राउंड फ्लोर पे आ गया हूँ। आप देख सकते हैं अंदर से कितना लग्जरी मॉल है। दोस्तों ये मॉल हफ्ते के 7 दिन ओपन रहता है। इसकी टाइमिंग है सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक। दोस्तों आप देख सकते हैं ये क्रिसमस की कितनी अच्छी डेकोरेशन कर रखी है। दोस्तों ये मॉल इतना बड़ा है कि आप पूरा दिन भी घूमेंगे तब भी पूरे मॉल को नहीं घूम पाएंगे।